الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين والعاقبة للمتقين محترم حاضرین مسجد اور عزیز بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون وقال اللہ تعالی بسم اللہ الرحمن الرحیم ونفسی وما سواها فألحمها فجورها وتقواها قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها صدق اللہ العظیم رب اشرح صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم علمنا رشدنا وعافنا من شرور انفسنا آمین یا رب العالمین اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید الحمدللہ آج وہ مبارک مہینہ اختتام پذیر ہو رہا ہے کہ جس کی مسلمان تمنا کرتے ہیں رمضان کا آخری دن ہے پہلی آیت جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی تھی وہ اسی حوالے سے تھی کہ لوگوں تم پہ روزے فرض کیے گئے ہیں جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے تاکہ تم میں تقوی کی صفت پیدا ہو سکے یا تم تقوی حاصل کر سکو تو الحمدللہ آج رات ہم بیٹھ کے اپنا جائزہ لے سکتے ہیں کہ اس پورے مہینے میں نے کتنا تقوی حاصل کیا اور ایک اپنا اپنا ذمہ دار ہے آج آخری رات ہے بیٹھیں سکون سے چاند رات ہے لوگ باہر بھی نکلتے ہیں لیکن کچھ وقت نکال کے سوچیں کہ جو اس مہینے مجھے کرنا تھا وہ میں نے کیا کہ نہیں کیا کر لیا تو پھر بھی کچھ کمی تو رہے گی استغفار کریں اور نہیں کر سکے تو بھی استغفار کریں کہ اللہ تعالیٰ کو اس صفت بڑی پسند ہے مندوں کی کہ وہ غلطیوں کی معافی مانگتا ہے تو اس کے اوپر ہم کو غور کرنا چاہیے لیکن سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ رمضان ختم تو سارے کام ختم لیکن صاحب کی کسی بات ہو رہی تھی کسی ایک غیر مسلم خاتون سے تو انہوں نے پوچھا کہ نماز یہ روزے کیا چیز ہے تو انہوں نے کہا جناب یہ روزے جو ہیں یہ کھانے پینے سے رکنے کا نام ہے اور جو ہمارے پاس کچھ چیزیں حرام کر دی جاتی ہیں جو ویسے حلال ہیں لیکن وہ منع ہو جاتی ہیں تو یہ روزہ ہے تو صاحب نے خود ہی آگے بات بڑھائی مسلمان ہے کہ نہیں اس کا مطلب یہ بھی کہ ہم جو ہے نا یہ جھوٹ بولنے سے بچیں اور یہ غلط کاموں سے بچیں وعدہ خلافی نہ کریں لوگوں سے محبت سے پیش آئیں یہ مہینے کا کام ہے تو اس خاتون نے کہا تم لوگ بڑے خوش قسمت ہو بھائی بڑے خوش قسمت ہو تم لوگ کام ایک مہینہ کرتے ہو ہمیں پورا سال کرنا پڑتا ہے جھوٹ نہیں بولنا رشوت نہیں دینی غلط کام نہیں کرنے تم لوگ ایک مہینے میں کر کے فارغ ہو جاتے ہو گیارہ مہینے فری ہے ہمیں پورے سال کرنا پڑتا ہے پورے اب رمضان ختم ہو رہے ہیں تو دو چیزوں کی آزادی ہو جائے گی آج دو چیزوں کی مغرب بعد ہمیں آزادی مل جائے گی کھانے پینے کی اور شیطان بھی آزاد ہو جائے گا لیکن اس کے آزاد ہونے نہ ہونے کا فرق تو کہیں نظر نہیں آتا کیا سمجھتا ہے رمضان میں سب نے جھوٹ بولنا چھوڑ دیا چوریاں رک گئیں ڈاکے نہیں ڈلے وعدے نہیں توڑے گئے امانتوں میں خیانت نہیں کی گئی جائیداد ہڑپ نہیں کر لی گئی کوئی فرق پڑا اسی لیے اللہ تعالیٰ نے سورۃ شمس میں ایک بڑی پیاری آیت لکھی ہے اللہ فرماتا ہے وہ نفسی وما سواہا اور قسم ہے نفس انسانی کی اور ذات کی قسم جس نے اسے ہموار کیا برابر کیا بیلنس کیا کس طرح بیلنس کیا فعلمہا فجورہا و تقواہا دو چیزیں اس کے اندر بلٹ ان ڈال دیں بلٹ ان انسان لے کے پیدا ہوتا ہے بچہ بری چیز کیا ہے اور اچھی چیز کیا ہے فعلمہا فجورہا و تقواہا کہ اس کے اندر برائی پہچاننے کی صفت بھی ڈال دی اور نیکی پہچاننے کی صفت بھی ڈال دی قد افلح من زکاہا تو کامیاب ہو گیا وہ شخص جس نے اس کی توجہ دی اس کو سنوارا اس کو نکھارا وقت خواب من دساہا اور جس نے اس کو دبا دیا اس کی پرورش نہیں کی اس کی نگہداشت نہیں کی وہ نامراد ہو گیا یہ تقویٰ جو ابھی ہم نے پڑھا نا کہ رمضان میں تقویٰ ملتا ہے ویسے تقویٰ تو پورے سال آپ کو مل سکتا ہے لیکن رمضانوں میں یہ بڑا واضح ہو کر سامنے آتا ہے تو ہم نے اس کی تو کوشش کی حاصل کرنے کی تو اللہ فرماتا ہے کہ ہم نے جس بندے نے بھی اپنے تقوی کو نکھارنے کی بڑھانے کی توجہ دی وہ کامیاب ہو گیا لیکن جس نے اسے دبا دیا وہ ناکام ہو گیا
अभी तकवा को रमजान की हद तक महदूद दें कि रमजान खत्म तो तकवा खत्म, अगले साल फिर हम करेंगे। तकवा वो चीज है जिसको सारा साल करना पड़ता है, बढ़ाना पड़ता है और उसकी हिफाजत भी करनी पड़ती है। और तकवे का बेसिक मतलब ये है कि अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के उसकी पसंद नापसंद का ख्याल रखा जाए, बस और कुछ नहीं है। जिस अल्लाह को मैंने माना, जिसके नाम का मैंने कलमा पढ़ा है, जिस नबी को मैंने माना, जिसका इकरार किया कि वो अल्लाह का रसूल है, क्या मुझे इन दो शख्सियात की पसंद नापसंद की फिक्र है? असल तकवा तो रिक्वायर्ड अल्लाह का है, लेकिन वो थ्रू प्रॉफिट ही मिलेगा, क्योंकि हमने अल्लाह को प्रॉफिट के जरिए जाना है, किताब हमें प्रॉफिट के जरिए मिली है। तो जो भी कुछ होगा उसका जो रास्ता बाहर जाने का है वो डायरेक्ट नहीं है, वो रसूल के जरिए ही है, और किसी और के जरिए नहीं, सिवाय रसूल के किसी और के जरिए नहीं। अगर बाकी भी हैं तो वो भी वाय रसूल ही जाएंगे, साहबा हो, औलिया अल्लाह हो, उलमाए कराम हो, कोई भी हो, वाया रसूल। अगर रसूल को पीछे हटा दें सब मल्टीप्लाई बाय जीरो। तो ये तकवा जो हमें हासिल होता है एक हद तक, जाहिर है रमजानों में जितना अल्लाह को हाजिर नाजिर हम जानते हैं, बाकी 11 महीने में नहीं जानते। वजह है रोजा रखा होता है, खा नहीं सकते, पी नहीं सकते। तो ये तकवा हासिल हो रहा है, इसकी बस सिफात नजर क्यों नहीं आती हमें? इसके असरात, इसके फल, ये फ्रूट्स नजर क्यों नहीं आते लोगों के अंदर? जहां तक मैंने तहकीक किया, सोचा है, समझा है, पढ़ा है, आप लोग भी किया होगा, आज के सोशल मीडिया ने दीन का जो जनाजा निकाला है ना, ये कभी नहीं निकला था। हम मजबूर हो गए हैं, बच्चे हो, बड़े हो, बूढ़े हो, जवान हो, कोई भी ख्वातीन हो, सबके पास मोबाइल है। अब सब ये समझते हैं कि जो मोबाइल में दीन सिखाया जा रहा है वो आसान भी है, ना मुझे किसी दर्स में जाना पड़ेगा, ना कहीं ट्रैवल करना पड़ेगा, ना कहीं बैठना पड़ेगा, आराम से बिस्तर में बैठा, खोला और सोशल मीडिया पे इस्लाम समझना शुरू कर दिया। और वहां हर किस्म का इस्लाम है, वो बहुत बड़ी हाइपर मार्केट है इस्लाम की, बहुत बड़ी हाइपर मार्केट, सेक्शन बने हुए। ये बरेलवियों का सेक्शन है, देवबंदियों का है, मालिकियों का है, हम्बलियों का है, शियाओं का है, सुन्नियों का है, आगहानियों का है, बरेलवियों सब का है। और वो क्या बोल रहे हैं हमें तो पता ही नहीं। मैंने जितना पिछले चंद महीने में गौर किया, सिर्फ सोशल मीडिया पे एक चीज रह गई है दीन के नाम पे, बाकी है लेकिन वो छुपे हुए। आप किसी मौलवी का खुतबा उठा के देख लें, यूट्यूब के ऊपर, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम के ऊपर, टिकटॉक के ऊपर, रील के ऊपर, फला अफजल, फला अफजल, फला अफजल, वो बेहतर, ये बेहतर, वो बेहतर, ये बेहतर, शिया बेहतर के सुन्नी का इमाम बेहतर, अबू बकर अफजल के अली अफजल, हसन हुसैन अफजल के फातिमा ज़हरा आयशा अफजल, सिवाय फजीलतों के ये तमाम लोग अफजल हैं, मेरे कहने से नहीं होंगे और ना मेरे कहने से ही कमतर हो जाएंगे। जो उनका मकाम अल्लाह ने मुतय्यन कर दिया, फिक्स कर दिया, वो उम्र भर रहेगा, चाहे दुनिया माने ना माने, लेकिन पूरा दिन सिमट के आ गया फला अफजल, फला अफजल, फला अफजल, फला अफजल। और जब आप किसी को अफजल साबित करते हैं तो आपको लाजमन थोड़ा एग्जेजरेट करना पड़ता है, उसके बगैर मजा नहीं आता ना। तो वो एग्जेजरेशन शुरू हो गई थोड़ी थोड़ी, फिर वो बढ़ती गई, वो बढ़ती गई, वो बढ़ती गई, और इतनी बढ़ गई कि वो किताबें साथ नहीं दे रही है, बुखारी, मुस्लिम, तिर्मिजी, अहमद, नसाई, इब्ने माजा, वो साथ नहीं दे पा रही है। तो उनको परे हटाओ, ये तो हमें मुकय्यद कर रही है, लिमिटेड कर रही है, इनको हटाओ, जरा कुछ और किताबें निकालो। फिर किताबें लिखी गई जिनमें वो फजाइल बयान किए गए, अल्लाह माफ करे, नबी के बाद के लोगों के, सहाबा के और ताबईन के और औलिया अल्लाह के, अगर वो फजाइल पढ़ लें तो हमारे नबी जिनकी वजह से मुसलमान है बहुत ही छोटे नजर आते हैं। नाम देख लें, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ना वो शेखुल औलिया है, ना वो शेखुल हदीस है, ना वो शेखुल कुरान है, कुछ नहीं है, मोहम्मद बस छोटा सा नाम, ना अलहाज है, ना सैयद है, ना नक्शबंदी, ना सोहरवर्दी, ना कादरी रिजवी, माल कुछ नहीं, क्योंकि अल्लाह ने उनकी इज्जत को महफूज कर दिया कुरान के जरिए, बाकी आजाद है। तो वो कलाबे, वो एग्जेजरेशन की गई है कि अलमान अलहफीज, और किसके पास टाइम है मालूम करने का कि सही है या नहीं है? हमारा काम तो कहना है सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, और नारे हैदरी और नारे रिसालत, बस अल्लाह अल्लाह खैर से। और इस सब ने बेड़ा गर्क किया है हमारे दीन पे अमल करने को।
रमजान में हमने हुकूकुल्लाह तो बड़े अदा कर लिए। जो शख्स दो रकात नफिल नहीं पढ़ता था वो 20 रकात तरावी पढ़ रहा है माशाल्लाह, अल्लाह का फजल है, अल्लाह की रहमत है, उसको तौफीक दे दी। कि जो नमाजें ही नहीं पढ़ रहा था तरावी पढ़ रहा है, अफ्तारियां खा रहा है। तो एक साहब का जोक मशहूर सुना होगा आप लोगों ने भी, एक साहब से पूछा कि आप रोजे रखते हैं, तो साहब तबीयत खराब रहती है जरा मजबूरी है रोजे नहीं रख सकता, तो तरावी पढ़ते हैं। कहलेगा साहब वो लंबी लंबी तरकातें पढ़ते हैं, मेरे घुटने का दर्द बड़ा पुराना है, मैं तरावी भी नहीं पढ़ सकता। तो कहलेगा अफ्तारी खाते हैं, बोले काफर हूँ क्या मैं, अफ्तारी भी नहीं खाऊंगा क्या मैं, बिल्कुल खाता हूँ, मतलब आपने मुझे काफर समझ रखा है। ऐसे लोग भी हैं माशाल्लाह। तो ये लोग अमल से गाफिल क्यों हुए, ये एग्जेजरेशन। किसी को तौफीक नहीं होती। अब तो आपके पास वो चीजें मौजूद है जो इमाम बुखारी के पास, रहमत के पास नहीं थी, इमाम मालिक के पास नहीं थी, इमाम हनीफा के पास नहीं थी। हजारों मील का सफर तय करते थे तो एक हदीस मिलती थी, एक हदीस। वो बुखारा छोड़ के सऊदी अरब गए थे इमाम बुखारी, इमाम मालिक ईरान छोड़ के गए थे। हमें कहीं नहीं जाना, फोन उठाएं islam360.com क्लिक करें, एक हदीस का लफ डालें, सारी हदीसें आपके सामने आ जाएंगी, छह की छह साइज तक की किताब। एक मिनट लगेगा आपको हदीस कंफर्म करने में, एक मिनट, जिनको साल लग गए थे, साल, लेकिन टाइम हमारे पास नहीं, बस जो आया पढ़ के आगे कर दिया। तो लोग अमल से गाफिल क्यों हुए, एग्जेजरेशन। हम लोग दुनिया में वास्ते ढूंढते हैं ना, कि पासपोर्ट की लाइन में लगना पड़े, ट्रैफिक के फाइन की लाइन में लगना पड़े, कहीं लाइन में लगना पड़े, वास्ते ढूंढते हैं, और वास्ता मिल जाए तो उसके जरिए काम कराते हैं, फिर रमजानों में कराते हैं, लाइनें तोड़ तोड़ के काम करवाते हैं, लेकिन रोजा रखा है मैंने, सिगरेट नहीं पी, पानी नहीं पिया, खाना नहीं खाया, बिल्कुल। तो एक वाकया सुना, बहुत बड़े अपने आप को आलम दीन कहते हैं, उसके बाद तो मैंने उनको आलम दीन मानने से इनकार कर दिया। आलम दीन का मालूम जो दीन का इल्म रखता हो, जिस जाहिल शख्स को यह मालूम ना हो कि तकदीर क्या चीज है, वो आलिम कैसे हो सकता है। ये तो बच्चों को मालूम है तकदीर क्या है, हदीस मौजूद है, तकदीर लिख दी गई, स्याही सूख गई, कलम तोड़ दिया गया, यानी अब तकदीर नहीं बदलेगी। हाँ, अल्लाह बदलना चाहे बदल दे। हुजूर ने फरमा दिया कि तकदीर अटल लिख दी गई, और तकदीर क्या है, जो काम मैंने करना था अल्लाह ने अपने इल्म से मालूम किया, फ्यूचर में क्या करूंगा उसको लिख के रख दिया, काम मैंने किया है। ये तकदीर का कॉन्सेप्ट क्या, अल्लाह ने लिख दिया मैं वही करूंगा, ये नहीं है कतन, कतन नहीं है ये। अल्लाह इल्म जानता है फ्यूचर का, अल्लाह वाहिद हस्ती है जो पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर एक साथ देख सकती है। मैं सिर्फ प्रेजेंट और पास्ट देख सकता हूं वीडियो के जरिए, फ्यूचर में नहीं देख सकता, अल्लाह वो भी देख सकता है, तभी तो अल्लाह है वो। उसने फ्यूचर में देखा कि मैं क्या क्या करूंगा, कहां कहां जाऊंगा, क्या क्या खाऊंगा, वो सब लिख के रख दिया, ये तकदीर है, तो वो बदल तो नहीं सकती ना। और मैंने किए, मैंने जबर के साथ नहीं, फअलमा फजूरा व तक्वा, दोनों रास्ते बता दिए, छोड़ दे के जाओ जैसे हो तुम। लेकिन जब मुझे कोई आलिम ये आके बताया कि ना भाई फना पीर को मानोगे तो देखो कितना बड़ा पीर है, तो साहब ने किस्सा शुरू करा कि कई किताबों में लिखा हुआ है। अब सनद क्या हो गई है, बुखारी नहीं, मुस्लिम नहीं, साहिब सित्ता नहीं, कुरान नहीं, कई किताबों में लिखा हुआ है कि गौसुल आजम अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह, जिनको गौसुल आजम सबसे बड़ा मदद करने वाला, सुपरलेटिव डिग्री है ये, सुपरलेटिव इंग्लिश के अंदर, उससे बड़ा कोई नहीं। तो गौसुल आजम बड़ा कोई नहीं, तो फिर सेकंड नंबर पे कौन हुआ, अल्लाह, थर्ड पे कौन हुआ, रसूल। कभी सोचा इस बात पे, नहीं नहीं सर ये ऐसा नहीं सोचते, गुनाह होता है। तो गौसुल आजम है सबसे बड़े मदद करने वाले, उनके बारे में झूठा वाकया बयान किया, और हैरत है वो शख्स मिंबर पर बैठ के झूठ बोल रहा है, और सनद क्या दे रहा है, कई किताबों में लिखा है। मैं कई की जगह हजार किताबें लाके दिखा दूं कि रसूल सल्लम झूठे हैं, मान लेंगे फिर क्या, नहीं नहीं हम तो नहीं मानेंगे, क्यों, वो कुरान और हदीस में लिखा है। अच्छा, अपना मतलब पढ़ा तो कुरान और हदीस। तो वाकया क्या बरफा रहे, उनका एक मुरीद उनके पास आया, मुरीद हो गया उनका, वो वापस गया, रात को सोया, उसने 70 दफा गुनाह करते हुए देखा अपने आप को, 70 दफा, मैं वो लफ्ज इस्तेमाल करूंगा, बच्चे ही बैठे हैं, 70 दफा गुनाह करते हुए देखा, उसकी हालत खैर हो गई। सुबह उठ के आया, बिल्कुल लड़खड़ाता वहां के पीर साहब, क्या कर दिया आपने, जो छोड़ो मैं तो खत्म हो गया, बिल्कुल 70 दफा मुझसे गुनाह हुआ।
तो ये साहब आलिम फरमाते हैं कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने लोहे महफूज देखी जिसको नबी नहीं देख सकते, फरिश्ते नहीं देख सकते, वो इन्होंने देख ली जमीन में बैठे बैठे, और वहां देखा कि इनका मुरीद 70 दफा गुनाह करेगा दुनिया में। अरे ये तो मेरी बेइज्जती हो जाएगी, मेरा मुरीद गुनाह करे तो अल्लाह से दरखास्त की, अल्लाह ये तो मेरा मुरीद, मेरी तो बेइज्जती हो जाएगी कि मेरा मुरीद गुनाह करेगा। तो अल्लाह ने इसका दुनिया का गुनाह, अच्छा ठीक है बाप ने कहा है तो हम उसके लोहे महफूज में गुनाह कराएंगे ख्वाब में, क्योंकि ख्वाब में गुनाह करने का अजाब तो होता ही नहीं है। आप ख्वाब में कुछ भी कर ले, मार दे किसी को, कत्ल कर दे, बम फोड़ दे, कोई पड़ देगा आपको? तो गौसुल आजम के कहने पर अल्लाह ने लोहे महफूज में उस आदमी के दुनिया के गुनाह ख्वाब में करा दिए। अल्हम्दुलिल्लाह, सुभान अल्लाह। अब मुझे क्या जरूरत पड़ी नमाज रोजा करने की, है ना वो मौजूद, वो लोहे महफूज में जाएंगे और चेंजिंग, अल्लाह ताला ने पासवर्ड दे दिया शायद उनको लोहे महफूज का पासवर्ड, वो वहां जाके एडिशन और एडिट और डिलीट कर सकते हैं। फिर लोग कहते हैं दुनिया में गुनाह क्यों बढ़ रहे हैं, बच्चे वास्ते ऐसे निकल आए कि जिस लोहे महफूज को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं देख सके वो इस जमीन में बैठ के देख रहे हैं, आपने तो मेराज पर ही देखा। हाँ ये कहा कलम चलने की आवाज आ रही थी, बस लिखा जा रहा था कुछ। तो जब ऐसे वास्ते होंगे तो शैतान की किसको जरूरत है, मैं खुद ही काफी हूं, फिर करूं गुना जाऊं तो पीर के पास, वो जाके एडिट डिलीट कर देंगे, जाके मेरे डाटा निकाल देंगे वहां से। जैसे अक्सर लोग यहाँ आरोपी में ताल्लुकात होता पहुंच जाते हैं, वो डाटा निकाल देते कि आपने स्पीड लिमिट की थी क्रॉस या आपने कोई टिकट था, वो सब डिलीट कर देते हैं। एक बंदे के पास होता है ना पासवर्ड, सब डिलीट। ये हमें घोल के पिलाया जा रहा है कहां, सोशल मीडिया के ऊपर। बाप को भी पता है गलत है, मां को भी पता है, बच्चों को पता है, कोई छोड़ने को तैयार नहीं। शायद अब हमें डिजिटल फास्टिंग की जरूरत है। हमने बायोलॉजिकल फास्टिंग तो कर ली ना, खाने से दूर, पानी से दूर, सिगरेट से दूर, फला से दूर, वो तो हो गई ना। अब डिजिटल फास्टिंग की जरूरत है। शुरू करें 2 दिन से, 1 दिन से, कि मैं सुबह से लेकर शाम तक नेट को हाथ ही नहीं लगाऊंगा। बच्चों को तो वही मौत आ जाएगी, हंस रहे बच्चों का मौत, सर क्या कर रहे सर, डंडे मार लें, बस जूते मार लें, खाना मत दें, हमारी ऑक्सीजन तो ना रोके ना, नेट नहीं होगा तो क्या होगा हमारा। अलखोद में एक जमाने में कोई प्रॉब्लम आ गई थी, पूरा एक वायर सड़ गया था, पता नहीं क्या हो गया था, 1 महीने नेट नहीं था घरों के अंदर, बसों में रश बढ़ गया, कैफों में रश बढ़ गया, वहां जाके नेट इस्तेमाल कर रहे, क्योंकि सांस उखड़ रही थी, सर नेट नहीं आया सुबह से। हमेशा डिजिटल फास्टिंग की जरूरत है। वो सुना के इलाकों में हो रही है दुनिया के, वो आपको बुलाते हैं कि 3 दिन के लिए आओ, पहली शर्ती का आती है आपका वो मोबाइल लेकर रख लेंगे। उस पूरे इलाके में ना टीवी है, ना कंप्यूटर है, कुछ नहीं है, कैंप का एरिया है, पानी बह रहा है, टेंट लगे हुए हैं, घर बने हुए, जाइए घर वालों से बात कीजिए, मछलियाँ पकड़िए, सैर पर निकलिए, पहाड़ों को देखें। 3 दिन तक नेट नहीं मिलेगा आपको, नेट नहीं, स्क्रीन ही नहीं मिलेगी, नो टीवी, नो लैपटॉप, नो फोन। तो लोगों ने बड़े अच्छे तासरात बयान किए, इस नेट ने जो अजाब हम पे डाला है, तो अब शैतान की जरूरत नहीं है। वो तो छुट्टियों पे गया हुआ था, थक गया बहुत, मैं 1 महीने रेस्ट करके आता हूं, मैं बाकी काम तो चलता रहता है। आपको अच्छी तरह याद होगा हमें सुल्तान काबूस रहमतुल्लाह एक जमाने में जर्मनी गए हुए थे, पूरा मुल्क चलता रहे, चलता रहा 6-7 महीने के लिए गए थे। ये होती है गिरफ्त पावर के ऊपर कि मैं नहीं हूं, मुल्क चलता रहेगा, तो शैतान हो ना, उसका काम तो चल रहा है ना। तो जिस मकसद के लिए रमजान हासिल किया गया था वो कहाँ है? बिल्कुल सर, मैं तरावी पूरी पढ़ी, रोजे पूरे रखे, एक कुरान खत्म किया, तहज्जुद भी पढ़ ली मैंने, अब क्या बच्चे की जान लेंगे? तो हुकूकुल्लाह तो हमने पूरे कर दिए पूरे, अब रमजान के बाद करना क्या है हमने? ये जो मैंने तकवे का जो मैंने पोटला हासिल कर लिया है, इसको करना क्या है? तो बैंक बैलेंस बना के रखना है या कुछ करना भी है इसका? अल्लाह ताला ने नफ्स की किस्में गिनवाई हैं। हमारा नफ्स जो है ना, जो हमारे अंदर मौजूद है, ये 2 किस्म की चीजें को, हमारा जिस्म 2 चीजों का मुरक्कब है। जो मेरे पुराने सुनने वाले हैं वो सुन चुके हैं मुझसे पहले भी। एक थोड़ा हमारी मस्जिद के आदाब के बारे में लोग बहुत फिर भूलते जा रहे हैं,
कि जब आप लोग आया करें तो आगे आगे बैठा करें ताकि पीछे वालों कंधे ना फैलाने पड़े, हुजूर की हदीस मौजूद है। और जो देर से आए अगर वो एसी के लिए आए तो किसी दूसरी मस्जिद चले जाएं। मैं बड़ा तल्ख हूँ लेकिन करना पड़ता है। आप जुम्मे में देखा होगा कि जिस तरह नमाज की बेहरमती हो रही होती है, दरवाजे पे खड़े हुए मस्जिद के, खड़े होकर खुतबा सुन रहे हैं, बैठते भी नहीं है। वजह क्या? अंदर एसी है। तो बुरा ना माने, आपकी नियत एसी में आने की थी, खुतबा सुनने की नहीं थी। तो जुम्मा काहे को पढ़ने आए थे? जोहर पढ़ लेते घर के ऊपर, कबूल तो वो भी हो जाता है ना। लेकिन ये मुझे मौलवी साहब ने कहा जुम्मा पढ़ना जरूरी है, तीन तो जरूरी है, चौथी तीन नहीं पढ़ूंगा तो दिल पर धब्बा लग जाएगा। वो धब्बे मिटाने के लिए जाते हैं शायद। नमाज पढ़ने जा रहे हैं, धूप में बैठे ना, गर्मी में बैठे, अगर अंदर बैठने का शौक है जल्दी है, कौन मना कर रहा है? आके ऊँट की कुर्बानी का सवाब ले ना, 11:30 बजे आ जाए मस्जिद में। पहला शख्स जो दाखिल होगा, ऊँट की कुर्बानी का सवाब, दूसरा आएगा गाय की कुर्बानी का सवाब, तीसरा आएगा बकरी की कुर्बानी का सवाब। नहीं सर, वो मैंने बकरा ईद पे ले लिया था, मेरे लिए काफ़ी है, मुझे तो एसी की मस्जिद में बैठना है। ये अपनी हरकतें लोग छोड़ दे तो बेहतर है। तो किसी बड़ी मस्जिद में जाना हो, जहां जगह मिले बैठ जाए, और जो भी अरबी में कह रहा है कोशिश तो करें ध्यान करने की, कोई एक दो लोग तो समझ में आ ही जाएंगे ना जो असल मकसद है खुतबे का। तो खड़े होकर खुतबे ना सुने और किसी को देखे तो प्यास, खुतबे के दरमियान नहीं प्यास से मना करते, भाई बैठ के तो सुन लो कम से कम खड़े। तो कोशिश करें मस्जिदों में जब महफिलों में जाएं तो आगे बैठे ताकि पीछे वालों को तकलीफ ना। जुमले मोतरजा था हमारा जिस दिन दो चीजों से मिलकर बना है, एक हमारे अंदर हमारा नफ्स है और एक हमारे अंदर रूह मौजूद है, यानी मेरा जिस्म और रूह ये दोनों जगह जमा है। जिस्म के अपने तकाजे हैं, रूह के अपने तकाजे हैं। अल्लाह ने जिस्म को जमीन के अज्जा से बनाया, एलिमेंट जमीन से आए थे ना, मट्टी ली गई या सरसाल कर फखार ली गई या तीन या तुराब जो भी कहने, वो जमीन से मंगाई गई थी। फिर अल्लाह अपने तरीके से उसको इंसान में तब्दील कर दिया। अब वो जो मुजस्मा बनाया, वो जो जिस्म बना, उसमें जान नहीं थी। तो अल्लाह ताला ने अपनी रूह में से, या अपने कुरान के अल्फाज है, वो नफिका में रूह ही, मैं अपनी तरफ से रूह डाली उसके अंदर। जब रूह डाली तो वो जीता जागता इंसान बन गया, लेकिन रूह ऊपर डाली गई जमीन पे नहीं। तो जमीन के अज्जा जमीन से आए थे जिस्म के, और रूह अल्लाह ने कुरान के मुताबिक आसमानों में डाली थी। अब अल्लाह ने जमीन में छोड़ दिया हमें, दो चीजें डाल के, फालामहा फजूरहा व तकवा, जिस्म के अपने तकाजे हैं, रूह के अपने तकाजे हैं, और दोनों डोमिनेंस चाहते हैं, दोनों चाहते हैं मैं गालिब रहूं, मेरा कंट्रोल रहे। हमारे जिस्म के साथ दो चीजें लगी हुई हैं, शहवत और हवा, ये कुरान के अल्फाज हैं, लस्ट एंड डिजायर। लस्ट बड़े कॉमन चीज है, लस्ट हमेशा दुनिया में एक जैसी रही है, पैसा, पावर, शोहरत, अच्छी बीवी, ये हमेशा एक जैसी रही है। हवा, डिजायर्स बदलती रहती हैं, कभी मैं कुछ बनना चाहता हूं, कभी मैं कुछ बनना चाहता हूं, कभी नबी बनना चाहता हूं, कभी वली बनना चाहता हूं, ठीक है, ये जो दिल पे वो करना चाहता हूं। और कुरान ने दोनों को इस्तेमाल किया, बड़े तवील आयतें मौजूद हैं। तो हमारे साथ शहवत हवा लगी हुई, वो जिस्म के साथ है, इसको अगर आजाद छोड़ दें, इसको अपना सुकून चाहिए बाय हुक और बाय क्रुक। जिस्म को अच्छा खाना चाहिए, उसको इसकी परवाह नहीं कि वो खाना हलाल है कि हराम है, जायज है कि नाजायज है, माल कमाना है तरीका पता नहीं, चाहिए क्या, उसको चाहिए, उसको चाहिए। रूह कुछ और कहती है, रूह कहती है कि नहीं, जो चाहिए अल्लाह की मर्जी के मुताबिक चाहिए, वरना नहीं। ये दो कश्मकश, ये दो जो फाइटिंग चलती रहती है सारी जिंदगी, कभी ये गालिब कभी ये गालिब, कभी ये अच्छा कभी ये अच्छा, ये होता रहता है। रमजान में अल्लाह ने हमारे लिए एहतमाम ये किया है कि चलो तुम्हें मौका देता हूं कि तुम्हारे जिस्म को कमजोर कर देता हूं और रूह को थोड़ा ताजा कर देता हूं। तो आप देखें रमजान में जितने काम है वो जिस्म को कमजोर करने वाले और रूह को मजबूत करने वाले। खाना नहीं खा रहे तकरीबन 14-15 घंटे खाना नहीं खा रहे, बच्चे भी नहीं खा रहे छोटे, हम तो चलो बड़े हैं ना, चल बहुत जमा हमारे पास, वो काम आती रहेगी सारा दिन। बच्चे दुबले पतले वो भी रोजा रख के बैठे होते 14-14 घंटे का, पानी नहीं पी रहे, वो सिगरेट पीने वाले हजरात हैं वो सिगरेट भी नहीं पी रहे हैं, वेप भी नहीं पी रहे हैं, वो भी मना हो गया, वो सिगरेट इलेक्ट्रॉनिक हो गया, तंबाकू दोनों ही मना है। गाली बकते हुए झिझक आती है, रोजा है यार, वैसे तो दिन रात मुंह पे रहती है माशाल्लाह, अपनी माओ बहनों को बड़ा याद करते हैं बात करते हुए एक दूसरे से, लेकिन रमजान में थोड़ा ख्याल कर लेते हैं कि नहीं यार अभी रमजान के बाद, मगरिब के बाद बात करेंगे इंशाल्लाह। तो जितने जिस्म को कमजोर करने वाले काम सारे रमजान में, और रूह को मजबूत करने वाले तिलावत कुरान, तरावी, तहज्जुद, 5 वक्त की नमाज मस्जिद में, अफ्तारी कराना या करने जाना, ये सब रूह को मजबूत करने वाले काम है ना।
इस बात को हमारे एक नए दौर के अंदर 20वीं सदी के अंदर सिगमंड फ्रॉयड, एक बड़ा मशहूर ऑस्ट्रियन न्यूरोसाइंटिस्ट था, जिसने नफ्सियाती इलाज की बुनियाद रखी, नफ्सियाती इलाज की बुनियाद उस शख्स ने रखी सिगमंड फ्रॉयड। उसकी बाकी थ्योरियां भी हैं, लेकिन जो मैंने देखी जो हमारे मौजूद रिलेटेड थी, उसने इंसान के जो नफ्स है ना कॉन्शियस, उसको तीन हिस्सों में डिवाइड किया है। उसके नाम भी इंग्लिश में इड, आईडी, ईगो और सुपर ईगो, और दुनिया उसको मानती साहब क्या आला दर्जे का आदमी था। इड का मतलब है कि इंसान को चीज चाहिए, आई वॉन्ट अ चॉकलेट और आई वॉन्ट अ केक और आई वॉन्ट फूड, इट डजेंट मैटर कि कहां से मिले कैसे मिले, मुझे चाहिए बाय हुक और बाय क्रूक। उसको किसी किस्म का जो मोरालिटी है उससे कोई ताल्लुक ही नहीं होता है। और ये चीज जानवरों में भी होती है, इड को है इड, ये इंसान और जानवर में बराबर है। कुत्ता सुबह उठेगा तो खाना चाहिए, वो हड्डी के चोरी करके लाए, वो गटर में पड़ी हुई हो, वो गोश वाला दे दे, को छीन के भाग ले, उसको परवाह नहीं, उसको पेट भरना है। थोड़ी जमीन सोने के लिए चाहिए और नस्ल बढ़ाने के लिए पार्टनर चाहिए, वो पार्टनर उसकी माँ भी हो सकती है। जानवर में तो तकलीफ है ना, माँ बहन बेटी की कोई, ये इड है। उससे ऊपर आता है ईगो, अब मुझे चॉकलेट तो चाहिए लेकिन चोरी नहीं कर सकता, चोरी करूंगा तो लोग क्या कहेंगे, मोहल्ले वाले क्या कहेंगे, घर वाले, थोड़ी फिक्र होती है, थोड़ा कॉन्शियस हो जाता है वो कि नहीं यार ये लूंगा लेकिन कोशिश करूंगा कि मैं जायज तरीके से ले लूं, ऐसे तरीके से लूं कि नाजायज भी हो लेकिन जायज लगे। मैं उसको रिश्वत नहीं कहूंगा, उसको मैं कहूंगा जी वो पॉकेट मनी दे रहे हैं आपको, थोड़ा कोई चाय पानी का इंतजाम कर दिया मैंने, नाम बदल देंगे। यूफेमिज्म कहलाता है इंग्लिश के अंदर, कि चीज का नाम बदल दो वो चीज खत्म हो जाती है। अभी आपको मिसाल दूंगा, आपको बड़ी हंसी भी आएगी ना, हमारे बच्चों को पॉटी आती है, अब वो हगते नहीं है, वो बहाना नहीं करते हैं, वो पॉटी करते हैं, क्योंकि पॉटी में बदबू नहीं होती है ना, लेकिन बहाना बोल के देखे क्या गंदा लफ्ज बोल दिया आपने। ये यूफेमिज्म के नाम का बाइबल लफ्ज चेंज कर दे बस सब खत्म, तब रिश्वत तो होती नहीं है, कौन रिश्वत देता है हमारी, मुझे चाय पानी का जरा। उसके ऊपर है सुपर ईगो, फ्राइड कहता है सुपर ईगो। यहां प्योर मोरालिटी है कि मुझे चॉकलेट तो लेनी है लेकिन चॉकलेट हलाल हो, हलाल तरीके से कमाऊं, हलाल तरीके से खाऊं और हलाल तरीके से इसको जो भी करूं हलाल। मैं इस्लामी वर्ड इस्तेमाल कर रहा हूं, उसका मतलब है हर वो चीज जो है वो प्योरिफाइड हो। तो उसे तीन दर्जे बताए थे, और हमारे जो नए मुसलमान दानिश डोटते पीटते रहते हैं, वाह साहब क्या चीज थी ईड, ईगो, सुपर ईगो। कुरान खोल के पढ़ लेते ये फ्राइड तो उसके आगे पानी भी नहीं भरता। कुरान ने भी तीन दर्जे बहुत पहले बता दिए, बहुत पहले, लेकिन वो कुरान को पढ़ा कहां इस तरह, हम तो रट्टे मारते रहे बैठ के और रट्टे सुनते रहे रमजान में पूरे खड़े होकर, पता ही नहीं कि क्या बोल दिया अल्लाह। अल्लाह ने भी तीन नफ्स से इनको बताया, खोल खोल के बताया। इड इसको कहा अल्लाह ने नफ्स अल्लमारा, और कुरान की आयत मौजूद है अन्नफ्स अल्लमारा बिस्सुई इल्लमा रहीमा रब्बी, सूरह यूसुफ की आयत है, यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाक्य में आती है ये, कि नफ्स तो बदी पर उकसाता है, नफ्स का काम ही गलत काम करवाना है, इल्ला किसी पर अल्लाह की रहमत हो। तो इड को अल्लाह ने 1400 साल पहले बता दिया यह है नफ्स अल्लमारा, बुराई पर उकसाने वाला, गलत काम उठाने वाला। तो जो इसको मानेगा वह खाबा मन दस्सा, जिसने अपनी रूह की तरबियत नहीं की वह खाबा मन दस्सा, वो नामुराद हो जाएगा कि वो इसकी बात मान रहा है। पूरे रमजान चोरी बंद हुई, बताइए, मोबाइल छीनना बंद हुए हमारे मुल्कों के अंदर, हराम खाना बंद हुआ नहीं, नफ्स हमारा वो इड तो लगा हुआ है ना। दूसरा ईगो, कुरान ने उसका भी बता दिया तोड़, लेकिन कभी हमने पढ़ा ही नहीं। नफ्स लवामा, लवामा कहते हैं मलामत करने वाले को, टोकने वाले को, अबे नहीं कर यार, लोग देख क्या कहेंगे, चोरी कर रहे हो, तौबा तौबा, टोकने वाला जमीर। और ये हर कोई जानता है, जिसमें जरा सा भी जमीर जिंदा हो ना, वो गलत काम करके दुनिया को धोखा दे दे, अपने आप को झूठ नहीं बोल सकते मैंने गलत काम किया। ये है नफ्स लवामा, ईगो। तीसरा सुपर ईगो, जहां सिर्फ स्पिरिचुअलिटी की बात होती है, रूहानियत की बात होती है। कुरान ने उसका भी जिक्र किया, नफ्स मुतमइन्ना, वो नफ्स जो मुतमइन है, कोई फिक्र नहीं है उसको। ये किनको दर्जा हासिल होता है, जो उसके लिए मेहनत करते हैं। पहले दो के लिए मेहनत नहीं करनी पड़ती, वो तो वदियत कर दी आपकी ना, फालमा फजूरहा व तक्वा, डाल दी दोनों चीजें, इसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी या नफ्स मुतमइन्ना। ये रमजान का मकसद था कि अपने दो नफ्स जो है ना, लवामा और अम्मारा, इनको दबा के मुतमइन्ना की बात करो। वो जाहिर है वो कभी हम कर नहीं सकते,
हम कभी कर नहीं सकते। तो अल्लाह ने इसलिए इस्तग़फ़ार रखा है ना, क्यों रखा है इस्तग़फ़ार, कि तुम कोशिश भी करोगे तो तुमसे गलतियां होंगी, कोई बड़ी बात नहीं है। एक बड़ी प्यारी हदीस का एक मफहूम के छोटे से जुमले बीच में शैतान ने चैलेंज दिया कि मैं लोगों को बहकाऊंगा, तो अल्लाह का जवाब दिया हदीस के अंदर, ये नहीं कहा कि मैं लोगों को नेक लहा पे लेकर आऊंगा। अल्लाह के अल्फाज सुने, कितने प्यारे अल्फाज इस्तेमाल किए, ये नहीं कहा कि मैं उनको नेक लहा पे लेकर आऊंगा, नहीं, मेरे इज्जत और जलाल की कसम, अल्लाह ने कसम खाई, वह इज्जती व जलाली, मेरी इज्जत और जलाल की कसम, मैं उन्हें बार बार माफ करूंगा, बार बार माफ करूंगा। तू बहकाता रहे, वो तेरा काम है, मेरा काम नेकी पे लाना नहीं है। वो नेकी पे चलते हुए गलती करेंगे, मैं माफ करता रहूंगा, मैं माफ करता रहूंगा, मैं माफ करता रहूंगा। रमजान का मकसद ये था कि दो नफ्सों को दबाओ, गलतियां होंगी, काम करो मुतमईना के ऊपर, फिर देखो तुम्हें सम्राट मिलते कि नहीं मिलते। गलती होती है, तौबा करो, हजारों सफार की दुआएं मौजूद है। यहां मैं जुमला को बता चलो, हमारे दो लफ्ज इस्तेमाल होते हैं, एक है अफू और एक है मगफिरा। गफरा के माने छुपा देना, गफरा के माने छुपा देना। तो उलमाए कलाम का एक बहुत बड़ा जो गुरोह है वो कहता है कि जब इंसान मगफरत तलब करता है तो अल्लाह ताला उसके गुनाह छुपा देता है, डिलीट नहीं करता, उसको याद नहीं दिलाएगा, लेकिन वो मौजूद है उसकी किताब के अंदर जहां रखी हुई है, वो मौजूद है। फरिश्ते उसका जिक्र नहीं करेंगे, वो छुपा दिया। यह है गफरा। एक है अफू, जब दुआ मांगते हैं ताखरात में, अल्लाहुम्मा इन्नका अफूवन करीमुन तुहिब्बुल अफवा फाफू अन्नी, पहले में डिलीट नहीं किया था, आर्काइव कर दिया था गुनाहों को, कि वो कोई खोल नहीं सकेगा सिवाय अल्लाह के, मौजूद है, जब चाहेगा दिखा के शर्मिंदा कर सकता है कि देखो ये लिखा है तुमने किया था, वो आर्काइव कर दिया अल्लाह ने। अफू के अंदर अल्लाह गुनाह डिलीट कर देता है, ना फरिश्तों को याद रहेगा, ना किताब में लिखा होगा। तभी जब हमारी माता आयशा रज़ियल्लाहा ने हुज़ूर से पूछा था कि मैं ताक अगर लैलतुल कदर पाऊं तो क्या दुआ पढ़ूं, तो आपने मग़फ़िरत की दुआ नहीं सिखाई थी, आपने कहा था कहो अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुवन करीमुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़ाफ़ू अन्नी, या अल्लाह मेरे गुनाहों को डिलीट ही कर दे। तो माफी करने को तो तैयार है वो, लेकिन फिर हमारा रवैया बताएगा कि हम माफ करने वाले के उस काबिल हैं कि हमें माफ किया जाए कि नहीं किया जाए। तो इन तीन नफ्सों पे हमें काम जो करना था, दो को दबा के तीसरे को, उस पर काम हुआ कि नहीं हुआ, ये सोचना। वो कैसे मालूम होगा, वो कैसे मालूम होगा? देखिए इंसान जब कोई बीज जमीन में दबाता है तो क्या दबाता है सोच के, जो फार्मर होते हैं या बच्चे भी घर में बागबाने का शौक होता है, तो आप बीज जमीन में दबाते किस मकसद के लिए, कि इससे एक पौधा निकलेगा जिसमें मेरे मतलब का फल लगेगा या फूल लगेगा। विंटर में स्प्रिंग के तो फूलों के लिए लगाया जाता है ना, लेकिन माली जब पौधे लगाता है वो फूलों के लिए लगाता है, लेकिन जब एक किसान बीज डालता है तो बेसिकली वो फ्रूट के लिए लगाता है। अगर सीड अच्छा होगा तो फ्रूट भी अच्छा होगा, अगर सीड खराब होगा तो पौधा भी खराब होगा, फिर फ्रूट भी खराब होगा। तो अगर वह तकवे का बीज सही हुआ तो रमजान के बाद उसके फल नजर आने चाहिए कि नहीं चाहिए? तो अगर मेरा तकवे का बीज सही लगा और मुझ में थोड़ी तब्दीली आ गई, थोड़ी, एक साथ कोई नहीं बदलता, तो उसका मतलब अल्हम्दुलिल्लाह शायद अल्लाह ने मेरे रोजे कबूल कर लिए। ये अल्लाह के तरीके बताने का, अगर अल्लाह नेकी की तौफीक दे रहा है इसका मतलब मेरा पिछला काम एक्सेप्ट हो गया, और अगर नेकी की तौफीक नहीं मिल रही है, नेक काम के बजाय बुरे कामों में पड़ रहा हूं, इसका मतलब अल्लाह मुझे भूल गया, नहीं ये तो किसी काम का ही नहीं है, वो एक्सेप्ट नहीं हुए मेरे काम। अगर एक नमाज पढ़ने के बाद दूसरी नमाज की तौफीक हो जाती है, पहली नमाज कबूल हो गई। अगर एक नेक काम करने के बाद दूसरे नेक काम करने की तौफीक मिल जाती है, नेक काम कबूल हो गया। और अगर नहीं मिल रही है तो सोचे कि क्या वजह है कि मुझे नेक काम करने की तौफीक अल्लाह क्यों नहीं दे रहा है, मुझे नमाज पढ़ने की तौफीक क्यों नहीं मिल रही है, सच बोलने की तौफीक क्यों नहीं मिल रही है, इसका मतलब है मुझसे कोई खराबी गलती हो गई है, इस्तग़फ़ार करें। यही तो अल्लाह को पसंद है। शर्त यह है कि इतने कॉन्शियस रहें कि अपने अमाल का जायजा लें। क्यों कहा था आप सल्लम ने, मन कामा रमज़ान ईमान व एहतसाबन गफिर लहू मा तक़द्दम मिन ज़म्बी, कि जो ईमान और एहतसाब के साथ, ईमान नहीं, ईमान व एहतसाबन गफिर लहू, अल्लाह छुपा देगा उसके तमाम गुनाह जो उसे किए थे। एहतसाब किया है, बैठे अगर मुझसे गलती हुई क्यों हुई और मुझे करना क्या है,
कोई आपको तकलीफ पहुंचे ना तो किसी पर इल्जाम मत धरे, सोचे मुझे अल्लाह ने तकलीफ क्यों दी, मेरे पैसे क्यों चोरी हुए, मैं बीमार क्यों हुआ, मेरे घर में कोई बीमार क्यों हुआ, मेरा बिजनेस नुकसान क्यों हुआ, सोचे कोई तो वजह होगी ना। अल्लाह को कोई खुशी नहीं होती बंदों को खामोखा तकलीफ देकर, अल्लाह शायद टोकना चाहता है मुझे या मुझे आजमाना चाहता है। अगर आपको तकलीफ में अल्लाह याद आता है, अब अल्लाह की तरफ पलटते हैं, अल्लाह आपको आजमा रहा है, आप कामयाब हो गए। और अगर तकलीफ में मैं अल्लाह को भूल के कहीं और चला गया तो अल्लाह आपको अजाब दे रहा है। सिंपल रूल है, इस्लाम कोई मुश्किल मतलब नहीं है, कोई दीन नहीं मुश्किल, बात सिर्फ सोचने की है। तो रमजानों में जो नेकियां कमाई हैं उनको जाया ना करें, जिंदगी पड़ी है, रोजाना फिर रमजान आएंगे, लेकिन जो अभी मैंने कमाई की है रोजों की, जो मैंने तकवा कमाया, मैंने तहज्जुद पढ़े, मैंने जो तरावियां पढ़ी, उनको जाया तो ना करूं ना, तो कहीं तो मेरी तब्दीली आए। अल्लाह ने देखे मुझे कितनी तौफीकें दी है, मुझे अल्लाह ताला ने मुझे 5 वक्त की नमाज मस्जिद में पढ़ने की तौफीक दी, शायद बाद दफा नहीं पढ़ पाता था मैं, मुझे कुरान की तिलावत की तौफीक दी जो नहीं कर पाता था मैं, हलाल चीजों से रोकने की तौफीक दी, जो इंसान हलाल से रुक सकता है वो हराम से क्यों नहीं रुक सकता। ये तो ट्रेनिंग थी पूरे रमजान की कि तुम मेरे खातिर उस चीज से रुक गए जो हलाल थी, तो जो हराम है उससे तुम्हें ज्यादा नफरत होनी चाहिए, उसकी अल्लाह ने तौफीक दी मुझे। सिगरेट से, फिल्मों से, गानों से, गालियों से कई लोग छोड़ देते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी बात है, रमजान के लिए भी छोड़ दिया, अल्लाह तो तैयार बैठे, तैयार बैठे। बड़ा मशहूर वाक्य बने साहब की खातून का बार बार जिक्र होता है, उस खातून ने कुत्ते को देखा, गुनाहगार खातून थी, कुत्ता जमीन पे जबान चाट रहा था, को पानी नहीं मिल रहा था, उसने उसको पानी पिला दिया। ये बुखारी की हदीस है, मैंने फरमाया अल्लाह उसकी मगफरत फरमा दी। उस वक्त तुम्हारा अमल बिल्कुल खालिस और अल्लाह के लिए था, अल्लाह ने माफ कर दिया, ये उसका काम है ना, यही तो उसकी शान है। लेकिन मैं वो काम तो करूं जो उसका दिल नम करने वाले हो, मैं महावरत कर अल्लाह का दिल नहीं है, जो उसको राजी करने वाले हो, जो उसको खुश करने वाले हो, फिर देखे अल्लाह कैसे बरसात बरसाएगा मगफरत की और माफी की। लेकिन मैं अल्लाह के खिलाफ हलाल जंग करके खड़ा हो जाऊं, ऐसे ऐसे गुनाह करूं कुछ कबीरा गुनाह है, तो फिर कैसे तवक्कुल रखोगे, भले 50 दफा दुआ पढ़ लो इस्तिगफार की, वो किसी काम की नहीं है। याद रखें बाद में हमेशा, इस्तिगफार तब काम आएगा जब मेरे अमाल इस काबिल होंगे, वरना रईसुल मुनाफिकीन अब्दुल्लाह बिन उबई की नमाज जनाजा पढ़ने हुजूर खड़े हो गए थे, तो अल्लाह ने टोक दिया कि क्या कर रहे हैं आप, ये वो अपनी मोहब्बत में खड़े हो गए, बंदा है मेरा ठीक है, गुनहगार मुसलमान है ना, मुनाफिक होने के लिए कलमा पढ़ना जरूरी है, बगैर कलमा पढ़ना मुनाफिक नहीं हो सकते आप, वो तो काफर है, फिर वो मुनाफिक था, तो कल उसकी नमाज जनाजा पढ़ने खड़े हो गए, तो अल्लाह ने टोका कि आप इसकी 70 दफा भी दुआ करेंगे हम इसको हरगिज माफ नहीं करेंगे, 70 दफा, कौन नबी। अल्लाह को इतनी शदीद नफरत है मुनाफिकत से, क्योंकि अल्लाह को मान के अल्लाह की नहीं मान रहे, तो आपने फिर भी मोहब्बत में कहा अगर शायद 71 टाइम माफ कर दे तो मैं 71 टाइम इसकी मफरत की दुआ करूंगा, और वो शायद हुआ कुर्ता पहन के दफन है। हम जाले को हाथ लगा के आते चलते फिरते हैं, मदीना कहता जाले को हाथ लगा के आया, वो कुर्ता पहन के दफन है हुजूर का, कोई मगफरत नहीं, क्योंकि अमाल नहीं थे, अमाल नहीं थे। और अब ऐसे कर नहीं रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने हुजूर को देखा नहीं, उनके लिए दुआ फरमाई हुजूर ने, उन्होंने देखा भी नहीं, क्योंकि माँ की वजह नहीं आ सकते थे, माँ बूढ़ी थी, तड़पते थे कि हुजूर को देख लूंगा, ठीक है यहां बैठे बैठे दुआ कर दी उसके लिए। तो अमाल तो ऐसे करें ना, फिर इंशाल्लाह फिर रमजान के बाद हमने करना क्या है, क्या हमें करने वाले काम है, क्या तब्दीलियां चाहिए, इंशाल्लाह गुफ्तगू जारी रहेगी, हमारे खुद में खत्म करने वाले होते नहीं है, लेकिन बस ये याद रखें कि जो अभी तक हमने नेकियां कमाई उनको जाया ना होने दें। कल सहरी नहीं है, कितनी भारी होगी फजर की नमाज ना, क्योंकि हम तो अफ्तारी की सहरी की उठते थे ना, वो तो नमाज तो चुंगा कहता है पंजाबी एक लगता झोंगा, कि आप जब सब्जियां लेने जाते तो वो जमाने में हरी वो जो धनिया पुदीना मिर्चे फ्री में दे दिया करता था ना, तो हमें से अक्सर ने तो नमाज इसलिए पढ़ी कि सहरी के लिए उठे थे, उठी करो नमाज ही पढ़ लो, तो अब कल देखिए क्या होता है, फिर कि सहरी के लिए नमाज पढ़ी थी कि अल्लाह के लिए पढ़ी थी, कल ही फैसला हो जाएगा इंशाल्लाह। और याद रखिए कोई काम नहीं आएगा, वो जो वाक्य मैंने आपको सुनाया था ना, ये सब झूठे वाक्यात हैं, जो वाक्य सही बुखारी में नहीं है उसको ना फॉरवर्ड करें, फॉरवर्ड करके आप जहन्नम में जाने का रास्ता बनाएंगे। हुजूर की हदीस है कि जिसने मेरी तरफ झूठ मंसूब किया अपना ठिकाना जहन्नम बना ले, ये बुखारी की हदीस है।
तो प्लीज आपको जो भी मैसेज आए ना इस पर हवाला ना लिखा हो। अच्छा, अलहदीस देख के घबराएगा? अलहदीस का मतलब कुछ नहीं है, अलहदीस का मतलब मॉडर्न, मॉडर्न। हवाला देखें, नंबर ढूंढें, किताबों में जाएं, नेट पे किताबें मौजूद हैं, पढ़ें, अगर मिले तो फॉरवर्ड करें, वरना डिलीट कर दें, महफूज हैं आप। जज्बात ही ना हो ये गौ बड़ी अच्छी लगी बढ़ा दूं आगे में ना, डिलीट। तो कल देखते हैं इंशाल्लाह हम लोग, मैं भी शामिल हूं उनके अंदर। कल मैं सहरी के लिए नमाज पढ़ रहा था कि मैं अल्लाह के लिए पढ़ रहा था, तो अल्लाह में अपने लिए नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।